हेलो माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको एस्ट्रोलॉजी एंड न्यूमरोलॉजी को कैलकुलेट करके बिग बैश लीग के 12वें मैच की प्रिडिक्शन न्यूमरोलॉजी के डिजिट को कैलकुलेट करके देंगे। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते इस वीडियो में। आज का मैच हॉबर्ट हरिकेन्स वर्सेस पर्थ स्कॉचर्स के बीच होगा। हॉबर्ट हरिकेन्स के कैप्टन हैं मैथ्यू वेड, जो कि विकेट कीपर भी हैं। इनके न्यूमरोलॉजी के जो डिजिट हैं वह इनको ज़्यादा फेवर करते हुए नहीं दिख रहे हैं। वहीं अगर बात की जाए पर्थ स्कॉचर्स की, जिनके कैप्टन है एस्टन आगर, इनके न्यूमरोलॉजी के डिजिट इनको फेवर करते हुए नज़र आ रहे हैं। यह टीम अच्छा स्कोर कर सकती है। दोनों टीमें की डिजिट को काउंट करके न्यूमरोलॉजी के आधार पर यह मैच पर्थ स्कॉचर विन कर सकती है। थैंक यू।